सो चॉपिंग की ड्यूटी इन दोनों की है। इन लोगों ने ऑनियंस चॉप करने स्टार्ट कर दी। ब्लॉग स्टार्ट कर दिए। हम ब्लॉग स्टार्ट कर दिए। तो तो स्वागत है आप लोगों का एक नए ब्लॉग में। जैसा कि रुक जाओ, हम ब्लॉग स्टार्ट कर लें। स्वागत है आप लोगों का एक नए ब्लॉग में। आज हम लोग यहाँ पे पूरी करने वाले हैं, समझ गए आप लोग। और यहाँ पे हम लोग बॉनफायर वगैरह लगाएंगे और कैंप वगैरह लगेगा। जैसा कि कल हम लोग पार्टी नहीं किए थे क्योंकि हमारे घर पे कोई प्लान नहीं हो पाता है, क्योंकि कोई साथ नहीं देता है। कोई बात नहीं, हम लोग साथ दिए हैं सब लोग बच्चे। और आज यहाँ पे बॉनफायर होगा और हमको खुजली वाली बीमारी शुरू हो गई है। ओ माय गॉड, खुजली वाली बीमारी शुरू हो गई। रुक जाओ, मेरी खुजली वाली बीमारी। ओ माय गॉड, सुनाई नहीं दे रही, इसमें तो आवाज ही नहीं आती। ओ माय गॉड, कोई बात नहीं, ये हमको एक खुजली होने वाली बीमारी बहुत ज्यादा चुनचुना अभी नहीं कर पाएंगे। हम लोग का भी लेना। अरे रुक जाओ यार, हम वापिस आ गए हैं। हम वापिस आ गए हैं। खुजली हो रही थी बहुत ज्यादा बीमारी हमको, कोई बात नहीं। और बाकी यहाँ हमारे बहुत ज्यादा फैन हैं, यहाँ पे ब्लॉग में आने की इच्छा रखते हैं। कौन कौन आज डेडलाइन से सब? हेलो, और कौन है इच्छा? अभी बंद कर देंगे ब्लॉग हम, जल्दी आराम से आराम से आराम से। और यहाँ पर हमारे दर्शक से मिलने के चक्कर में हम लोग का कैंप गिर गया है, काम ढंग से हो नहीं पा रहे हैं। कोई बात नहीं, हमारे दर्शक बहुत ज्यादा हैं, तो अभी हम देख रहे हैं। सो चॉपिंग की ड्यूटी इन दोनों की है। इन लोगों ने ऑनियंस चॉप करने स्टार्ट कर दिए हैं क्योंकि हम लोग के पास टाइम बहुत कम है। बहुत तन मन धन से काम चल रहा है यहाँ पे, आप देख सकते हैं। यहाँ पे हम लोग का कैंप भी रेडी हो गया है, ये खाने में बिजी हैं। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. परिश्रम किया जा रहा है गाइस, देख रहे हैं 20 किलो लकड़ी हम लोग ले। Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the हुआ रिकॉर्डिंग हुआ। क्या करें दादा, क्या कहेंगे? नीचे चल ले, जल्दी चल, आवा लगता भाई। क्या होता है यहाँ? बच जमीन नहीं रहे, नीचे जमीन नहीं रहे, खतरे फुल करे रहे। तेरे तो लगा कि दिमाग खराब हो गया। तीन चीज़ तो आप लोग खा रहे रे। हुआ चल ले। अरे मंगवा चल नीचे। बाबू अधिकवा अरे अधिकवा अभी को जानी है ले दादी क्या कहेंगी? अरे बुढ़ऊ क्या बोला ताला, रह दो। अपने कैले नहीं, अपने तो करेला नहीं, लेकिन कर जाना तो नहीं जाने देते, बच्चे हैं, करने दीजिए जो करना है। शॉपिंग हो गया ना, हमारा कैंप भी बन के बिल्कुल रेडी हो चुका है। लाइट्स एंड ऑल लग चुके हैं, देख सकते हो। फिर भी यहाँ पे थोड़ी सी लाइट्स की प्रिपरेशन हो रही है। हमारी लाइट्स वगैरह सब कुछ लग चुके हैं। अब लाइट ऑन कर रहे थी ना, ऑन किए ना कैमरा, उधर दिखाना। Do you want to say something? Ready? Yeah. I am organizing all these things. लाइट की वर्क्स इन प्रोग्रेस पे है।
मैं कहीं को दिखा ये हमारा इलेक्ट्रिशियन। ये बात ये ये नहीं आया। कहाँ नहीं चला? ये उसका लाइटिंग वो कहाँ है? How beautiful it looks. वीडियो है ये हमारा डेकोरेशन। कौन है? ऑलमोस्ट सब कुछ रेडी हो गया है और बाकी हम लोग अब अंडा बॉईल हो रहा है। ये उन लोग के लिए है जो लोग चिकन मटन नहीं खाते हैं, ये उनके लिए है। और बाकी हम लोग मटन वाले लोग हैं, 2 लोग हैं जिसको नहीं। ये फोटो लो मेरा। देखो जी दीदी, पीने में चाय नहीं, पीने में कोल्ड ड्रिंक और वो है, रेड बुल है। हाँ देख रहे हैं, रुको रुको, नहीं आ रहे। बच्चे हैं यहाँ पे। इधर बन रहा है। अभी कुछ पढ़ने तो दो भाभी, उसे लहसुन पड़ा है अभी। पड़ा हुआ है अभी। ओहो ये जला अभी। फ्रंट से ही लेना, फ्रंट से लो, हम देखें। अरे यार ये क्या, चलो फ्रंट से। अरे है ही, हाँ। आधे घंटे तैयार हो गई। आधे घंटे क्या लगा? वीडियो शूट करो, कपड़ा पहनने में टाइम लग। थोड़ा उठ जाओ, उठ के आ जाओ थोड़ा आगे। सही स्टोरी किया। आयुष चलो इधर इधर से बनाओ, मेरा इधर से बनाओ, ऐसे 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 हाय। ऐसे बनाओ, यहाँ से बनाओ, यहाँ बनाओ। बड़ी पागल हुई, घर चली गई। ऑलमोस्ट यहाँ पे सब कुछ रेडी हो गया है। अब बाकी हम लोग बना रहे हैं मटन, अब खाएंगे और फिर अब डांस होगा। चलते हैं लाइव, अब 8 बज गया, टाइम दिए हुए थे हम। वीडियो आ रहा है। डांस कर दिया ओ तेरे लिए, चौकड़ियों का बाउंस कर दिया। 1 2 3 हैप्पी न्यू ईयर। अरे नहीं इधर आ सकते हैं। लड़की पागल है, पागल है, पागल है, पागल है। गोरी गोरी ओ बाकी छोरी, चाहे रोज बुलाया करो, जरा नजरों से कह दो जी निशाना छू। अबे
आ गया आप लोग का मलाई वाला। 10 बज गया। So we are now end with our party. हमारी पार्टी हो चुकी है. आज ब्लॉग का एंड गुन करेगी क्योंकि बहुत ही अच्छा स्क्रिप्ट तैयार कर रखी थी। गुन चलो बोलो। So क्या बोले तुम तो भूल भी गए. रुके रुके तो ठीक है, गुन वापस आ गई है अपना याद आउट करके। चलो गुन। So guys, अगर आप चाहते हो कि हम आपसे ऐसे ही जुड़े रहे और मज़ेदार ऐसे ऐसे वीडियोस आप तक पहुंचाती रहे तो प्लीज़ गाइस प्लीज़ नोटिफिकेशन का बेल आइकन ज़रूर दबाएं फॉर ऑल द फर्दर नोटिफिकेशन. हैप्पी न्यू ईयर। आगे सब लोग पूजा पूजा हैप्पी न्यू ईयर। हैप्पी न्यू. जल्दी करो। लगाने में जितना समय नहीं लगा उससे 5 मिनट भी नहीं लगा और ये सब देखिए सब हट गया। और ठंडी तो मतलब पूछिए नहीं, ये देखिए ठंडी, ये देखिए करीब रात में 2 बज रहा है और ये देखिए ठंडी कितना ज़्यादा। और हमारी सेना लगी हुई है काम करने में। ये कहाँ रखे हैं एक्सटेंशन? अरे कुछ हुआ भी था क्या यहाँ? इसमें डाल दे. ये सिर्फ 10 मिनट के बाद का सीन है और ये देखिए अच्छे से बुझा दे इसको। फाइनली बाय बाय। हम बाय बाय. विश यू वेरी हैप्पी न्यू ईयर. हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी न्यू ईयर। हैशटैग स्टे ट्यून्ड. लाइक शेयर देखते हैं कब मिलते हैं हम दोबारा। चलिए ठीक है।